हेलो दोस्तों, मैं शिव शंकर कुमार बोल रहा हूँ। ये मेरे पास ये वीडियोकॉन का देखिए 22 इंची बनने के लिए आया एलईडी। इसमें प्रॉब्लम आप देख सकते हैं, इसका बैकलाइट ख़राब है। तो मैंने बैकलाइट टेस्टर से एक जलाया है, तो देखिए चल रहा है। ये देखिए बैकलाइट टेस्टर है। इसमें लग रहा है कुछ स्ट्रिप ख़राब है, तो मैंने ये टेस्टर से चलाया है। और इसमें पिक्चर भी तो चल रहा है, लेकिन साउंड भी नहीं है। ये साउंड का जैक यहाँ लगा हुआ है। ये वीडियोकॉन का 22 इंच है। इसमें मैंने बैकलाइट टेस्टर से लगा के पहले देख लिया है कि स्क्रीन के पीछे कुछ चल रहा है कि नहीं। उसके बाद फिर मैं इसमें देख रहा हूँ, क्योंकि इसमें भी अभी सप्लाई जो है बूस्ट नहीं हो रहा है और इसका साउंड भी नहीं आ रहा है। तो मैं देखता हूँ इसमें और क्या क्या प्रॉब्लम निकल रहा है और वो कैसे ठीक होगा। तो मैं इस बनाता हूँ और फिर आपको बताऊँगा कि मैंने कहाँ से ये प्रॉब्लम निकाला है। इसका साउंड ऐसी है, TP3110L02 है। और ये मैंने टेस्टर से बैकलाइट चलाया है, क्योंकि इससे जल नहीं रहा है। तो मैंने इसे जला के देखा तो एक स्ट्रिप तो ये जल नहीं रहा है इस साइड का, लेकिन ये दोनों जल रहा है। मैं देखता हूँ इसमें क्या क्या और प्रॉब्लम होगा। मैंने ये बोर्ड रिपेयर कर लिया दोस्तों। ये देखिए मैंने ये 2596 स्टेप डाउन कन्वर्टर लगाया है। इसमें यहाँ पे जो आईसी लगता है 24 वोल्ट इन और 12 वोल्ट आउट। ये 12 वोल्ट आउट नहीं कर रहा था, ये आईसी मैंने निकाल दिया है, रिमूव कर दिया है। उससे कोई वोल्टेज आउट नहीं कर रहा था। मैंने ये स्टेप डाउन कन्वर्टर लगा दिया है और मेरा ये भी चालू हो गया, बैकलाइट भी चालू हो गया। और मेरा साउंड भी नहीं आ रहा था, क्योंकि इसे 12 वोल्ट नहीं मिल रहा था साउंड आईसी को। जो साउंड आईसी इसमें जो लगा हुआ है आप देख रहे हैं 3110, इसे 12 वोल्ट सप्लाई भी नहीं मिल रहा था और 12 वोल्ट इधर ये कोयल आउट भी नहीं कर रहा था। तो मेरा ये, मैं आपको इसका वोल्टेज भी एक बार दिखा देता हूँ। ये मैंने यहाँ लगा दिया है, ये आप वोल्टेज देख सकते हैं। 11.98 12 वोल्ट के करीब मैंने सेट कर रखा है। ये इसका वोल्टेज है। और मेरा टीवी बिल्कुल चल रहा है, मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये देखिए दोस्तों, मेरा एलईडी बिल्कुल चल रहा है। इसमें नो लाइट और साउंड भी नहीं था, लेकिन टीवी ये चालू होता था। तो इसमें यहाँ पर का ये आईसी जो 24 वोल्ट इन और 12 वोल्ट आउट करता था सप्लाई, वो सप्लाई मुझे नहीं मिल रहा था। मैंने ये कन्वर्टर लगा दिया और मेरा सेट ये ऑलरेडी ओके हो गया। गर्म भी नहीं हो रहा है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा। मैं इसका मॉडल नंबर भी दिखा रहा हूँ आपको। ये इसका मॉडल नंबर है। वीडियोकॉन अगर आपको ये वीडियो
अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और सब्सक्राइब भी कीजिएगा। थैंक यू।